थामो। ये एज इट इज़ ये रियलमी इंडियाज़ नंबर 1 एमआई का रेडमी नोट 5 प्रो है। अभी हम इसे अनबॉक्स करेंगे। ये उसके साथ बिल आया है। इसमें प्राइस 11,699 लिखा है, 11,699। जैसा कि ये बिग बिलियन डे ऑफर में हमारे को इतने का गिरा है, लेकिन ये एक्चुअली 15,000 का है। अभी तक तो सब ठीक ठाक चल रहा है। अभी अंदर खोल के देखते हैं कि इसमें सही में मोबाइल है या नहीं। पॉज कर। यहाँ वैसे भी कॉन्फ़िगरेशन दिखा रहा है 4GB और 64GB। मेड इन इंडिया है। एक्चुअली ये असेंबल इन इंडिया है, पार्ट इसके बाहर से आया और ये असेंबल इंडिया में हुआ है। बट ये नहीं पता कि यह मेड इन इंडिया क्यों लिखा जाता है। चलो जो भी है, हमारा उससे कोई मतलब नहीं, हमें अपना मोबाइल देखना है। अभी आपके सामने इसको सील ओपन कर रहा हूँ। अभी देखते हैं इसमें क्या है और क्या क्या दिया है। वैसा तो बॉक्स की पैकिंग काफ़ी अच्छी दी है। कुछ ज़्यादा ही अच्छी पैकिंग करके भेजा है फ्लिपकार्ट ने, जिसे निकालने में काफ़ी मुश्किल हो रही है। ये है उस रेडमी नोट 5 प्रो। एक सिंपल ऊपर बॉक्स है, उसमें ऐसा रखा हुआ रेडमी नोट 5 प्रो है। ऊपर एक ब्लैक स्क्रीन है। जैसा कि हम देख रहे हैं उसमें क्या क्या फंक्शन दिया है। ऑल पावर ड्यूल कैमरा, विविड बैकलाइट एंड लो लाइट फोटोज़, ये फंक्शन दिया है। जैसा कि इसी के कारण हमने मोबाइल लिया था। 20 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा एंड पावर ब्यूटी सेल्फी लाइट एंड कॉलकॉम स्नैपड्रैगन TM63C 4nm ऑक्टा कोर प्रोसेसर, जो कि हमने ऑलरेडी देखा था इसके ब्राउचर पे। और उसके नीचे एक ब्राउचर है जिसमें पूरा इंफॉर्मेशन दी गई है। द इंफॉर्मेशन बिलो अप्लाइज टू इंडिया, जो भी है। और इसके साथ एक चार्जर है और उसके साथ एक डेटा केबल है। बस इतना ही आया है हमें। अब और देखते हैं। ये पूरा नोट 5 प्रो है, जैसा कि आप देख रहे हैं। अभी से स्टार्ट करके देखना है कि, और बाकी तो इसमें कुछ नहीं दिया है। हाँ चलो अभी इसको देखते हैं। चलो अब हम इसे शुरू करके देखते हैं। वैसा तो इसका सब 4GB और 4GB रैम और 64GB में इंटरनल मेमोरी दिया है। और बाकी नोट 5 प्रो का आप सब देख ही सकते हैं इसका कॉन्फ़िगरेशन जो भी है। इसके साथ ब्राउचर, बिल, ये, और ऑलरेडी जो हमने बताया इसके साथ एक चार्जर आया, हेडफोन नहीं आया। एक पिन भी आया है जो सिम डालने के लिए काम आता है, जैसा कि आप देख रहे होंगे। ये है, और बस ये दो ही चीज़ें इसके साथ आई है और बाकी कुछ नहीं। हेडफोन तो ऑलरेडी आती नहीं है, जैसे कि कंपनी ने ऑलरेडी मेंशन किया। अब हम इसे शुरू करके देखते हैं कि क्या है। हमने इसका कवर निकाला है। ये ऑलरेडी इस पे स्क्रीन पे लग के रेडमी नोट 5 प्रो का कवर आया था, उसमें पूरे डिटेल्स लिखे थे। जैसे कि देखा है, इसे निकाल के अब हम इसे स्टार्ट करके देखते हैं आपके सामने। जैसा कि आप देख रहे हैं अभी mi.com स्क्रीन पे डिस्प्ले हो रहा है। और अभी देखते हैं आगे। शायद आपको कुछ लाइट चमकते हुए दिख रहा होगा, बट वो शूटिंग का है, फ्लैश ऑन है, जो भी है। हाँ जैसा कि आपने देखे डायरेक्ट ये डिस्प्ले आया है और इसको शुरू किया तो ये फंक्शन है। और बाकी तभी चलो आपके सामने इसके कैमरे का जूम क्लैरिटी देखते हैं। ये हमारी रूम है और इसमें जैसा देख रहे क्लैरिटी तो जैसा दिया है वैसा है ही, उतना है। हम एक फ़ोटो निकाल के देखेंगे तो इससे फ़ोटो फट नहीं रहा है,
और क्लियरिटी बाकी मोबाइल से तो अच्छी है, और इसकी हम प्रॉपर्टी बाकी तो कॉन्फ़िगरेशन देख ही सकते हैं। चलो, आप सभी का देखने के लिए काफ़ी धन्यवाद। होप करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। बाय, सी यू अगेन।